हेलो गाइस, मैं आ चुका हूँ आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके। आज हम लोग खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट। ये मेरी न्यू सीरीज है बिल्डर मैप। देखते हैं, पार्ट 1 है। आज मैंने बहुत कुछ बनाया, हेलीकॉप्टर एंड उसका जो जहाँ पर लैंड नहीं होता एच वाला, जो हेलीकॉप्टर का लैंड होता है ना, हाँ वो बनाया है। पहले रुकिए, दिन कर देते हैं। टन टड़ा। मैं आपको सब कुछ दिखाता हूँ। रुकिए, ये हमारे दुश्मन है। हेलीकॉप्टर का लैंड आने वाला। उसके बाद ये हेलीकॉप्टर है, देख सकते हैं, मस्त बनाया है। और ये मेरे सोल्जर्स हैं, और ये है मेरा कमांडो, और ये भी है। और यहाँ से आप तीर मार सकते हैं। आपके पास जो भी वो फेंक दीजिए। आपको मैं अभी लैंडिंग वाला दिखाता हूँ। अभी इसको खोलना पड़ता है। ये ढूंढता हूँ, कहाँ गया सीक्रेट। दैट्स इट गाइस, सीक्रेट है, कहाँ जा सकते हैं। ये बॉय, दैट्स इट। मैंने बहुत सीक्रेट बनाए। पहले इसको ऐसे करेंगे। मैं बता देता हूँ, इसको बटन करने को ऑन करने से क्या होगा। जो ये आपको ब्लू दिख रहे हैं ना, ये सब ऊपर आ जाएंगे। इससे चॉपर को, मतलब हेलीकॉप्टर को, ज़्यादा जगह मिल जाएगी। ऐसे होता है। और सबसे पहले गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और मेरी मेहनत और ये सब कुछ, तो प्लीज़ लाइक। इतनी मेहनत के लिए एक लाइक तो कर ही सकते हैं। अगर नया है चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और देखते हैं, ओके ऐसे करते हैं। उसके बाद ये यहाँ पर जो ये है ना, ओके, ये चीज़ यहाँ पर आके फंस जाएंगी। मतलब ऐसे ही होता है कुछ, मैंने देखा मूवीज़ में, ऐसे ही हेलीकॉप्टर लैंड होते हैं। चलिए इसको दबाते हैं। आप देख सकते हैं ये चीज़ ऊपर आ गई, पहले नहीं थी। देखिए, आपको मैं वापस से करके दिखाता हूँ। और देखिए नीचे हो गई। ओ गाँव माता, जरा हट जाइए। हाँ चलो, अच्छी गाय है। चलिए अब मैं वापस बाता हूँ। और ये देख सकते हैं स्टार्ट हो गया है। चलिए हम लोग सर्वाइवल में आ जाते हैं और इसका मजा लूटते हैं अच्छे से। तो मैं तो सर्वाइवल में आ चुका हूँ। देखिए मैं बहुत मेहनत से बनाया हूँ, पूरी 2 घंटे की मेहनत रियली। और ये इसकी गोलियाँ हैं, जिससे फायर नहीं करते। ये मैंने इसको, ये क्या नाम था, ग्राइंड स्टोन को इसकी जगह यूज़ कर लिया। और ये सब बहुत मस्त है। आप इससे बाहर नहीं जा सकते। देखिए, नहीं जा पाला। ये देखिए, हुई, मैं तो नहीं जा पाऊंगा। अगर स्क्रैच हो गए तो तब भी नहीं जा पाएंगे। चलिए थोड़ा मजा लो। ओके, यहाँ पर एक बो है, आर्मी बो। वाह, वन ब्रेकिंग 2 फ्लेम 1 पावर 4। बहुत मस्त बो है यार। चलिए दुश्मन मारते हैं। दुश्मन कहाँ है? इधर नहीं है, इधर भी नहीं है, इधर है। बाप रे, बहुत दुश्मन है। चलिए एक एक करके मारते हैं, देखते हैं। ऐसे 1 मिनट बारिश बंद कर दूं, अब तब ठीक लगेगा। बारिश बंद। मैं कुछ और कर दिया क्या? अरे हाँ, मैं भी पता नहीं क्या क्या करता रहता हूँ। बारिश बंद। अब चलिए मैं मारता हूँ। ये बूम, ये देखिए अब फट जाएगा। बहुत मेहनत लगी है। अब दूसरे को भी। अरे यार चुप क्या।
ये भी चुक गया। Yeah, boy. इसका नहीं हुआ, नहीं हुआ। हो गया ये बोई। ये सो गाइस, बहुत मजा आया। अब पता नहीं लैंड कब होगा। इसमें भी आग लगा दे, आग लगा दे। अल्लाह, मुझ पे खुद ही लग गया। अल्लाह, मैं खुद डेड डेड। ये कहाँ स्पॉन हो गया? बाप रे। इस ये जगह की सीट भी मैं दे दूंगा। ओके, तब तक के लिए बाय बाय। ये अच्छा सर्वाइव जगह है। ओके, मतलब आप अच्छे सर्वाइव कर पाएंगे। वहाँ यहीं का ही औसम मूवमेंट भी है, जब वो चीज़